हेलो फ्रेंड्स, आज हम करने जा रहे हैं MI स्मार्ट बैंड 4 का अनबॉक्सिंग, जो कि है इंडिया का नंबर 1 वियरेबल ब्रांड। और ये मैंने ख़रीदा था लगभग 25/12/2019 को। और मैंने इसको अब तक यूज़ किया, और यूज़ करने के बाद मैंने इसका अनबॉक्स और रिव्यू करने जा रहा हूँ, जिससे आप लोगों को इसके बारे में सटीक जानकारी और एक्चुअल इसके यूज़ करने के बाद क्या ये खरीदने लायक है या फिर ये बस नाम का ही है MI बैंड। MI, जैसा कि आप जानते ही हैं, बहुत ही रिलायबल ब्रांड है और सबसे चीप और सबसे बेस्ट चीज़ हम लोगों को ये प्रोवाइड करता है। इसके किसी भी प्रोडक्ट में किसी भी तरह की कोई बहुत पहले हम इसके बॉक्स पे ही जैसा लिखा है, ये MI बैंड MI स्मार्ट बैंड 4 एमोल्ड कलर टच स्क्रीन हार्ट रेट मॉनिटर, वाटरप्रूफ अप टू 50 मीटर, म्यूज़िक कंट्रोल। इसके बैक साइड पे ये लिखा है फिटनेस बैंड, प्रोडक्ट मॉडल है XMSH07HM। इसके साथ क्या क्या चीज़ें मिलती हैं, ये इस बॉक्स में है फिटनेस ट्रैकर, रिस्ट बैंड, चार्जिंग केबल, यूज़र मैनुअल। MRP जैसा कि इस पे लिखा है 2499, लेकिन इसे मैंने अमेज़ॉन से मंगाया है और ये मुझे पड़ा है 2299 रुपये का, 2299। मैन्युफैक्चरर है, इस पे मैन्युफैक्चर डिटेल लिखा है, इम्पोर्टेड डिटेल लिखा है, और कंज्यूमर को कोई कंप्लेंट हो तो उसके बारे में ये कॉन्टेक्ट लिखा है। फिर ये लिखा है मंथ एंड ईयर एंड मैन्युफैक्चरिंग, अक्टूबर 2019 का बना है ये, और इंपोर्ट हुआ है अक्टूबर 2019 का। कंट्री ऑफ ओरिजिन चाइना है। और इसके साइड में कुछ लिखा हुआ है, इसकी चीज़ों को डिटेल में देखते हैं। इनपुट करंट है जो वो है 250 मिली एम्पियर। इनपुट वोल्टेज है DC 5 वोल्ट। बैटरी कैपेसिटी है 135 mAh। कंफर्टेबल है एंड्रॉयड 4.4 और उससे ऊपर के डिवाइसेस में। और अगर आपके पास आईफोन है तो iOS में 9.0 और उससे एबव के वर्जन्स में ये कंफर्टेबल है। इसमें डायमेंशंस ऑफ द फिटनेस ट्रैकर, लेंथ है 4.68 सेंटीमीटर, विड्थ है इसकी 1.78 सेंटीमीटर और हाइट है इसकी 1.26 सेंटीमीटर। एडजस्टेबल लेंथ है जो इसका है 15.5 सेंटीमीटर टू 21.6 सेंटीमीटर। कलर जो है ये ब्लैक है, इसमें कई सारे कलर आते हैं, मैंने ये ब्लैक ही लिया है। तो चलिए अब इसे ओपन करके देखते हैं इस बॉक्स के साथ क्या क्या हमें मिलता है। ये है हमारा स्मार्ट बैंड। इस डब्बे को इधर रखते हैं। और ये है हमारा चार्जिंग यूनिट, जो चार्जिंग के लिए इसके ये है हमारा MI का स्मार्ट बैंड का चार्जिंग के लिए। ये है हमारा स्मार्ट बैंड। सो दोस्तों, ये है हमारा MI का स्मार्ट बैंड 4, जो देखने में बहुत ही प्रिटी है और बहुत ही बिल्ड क्वालिटी जो है इसकी ये बहुत ही अच्छी लग रही है। देखिए, इस पे लिख रहा है ये पेयर फर्स्ट। ऑन करते हैं, इस पे लिख रहा है पेयर फर्स्ट। सो इसे पहले मोबाइल से पेयर करना पड़ेगा। पहले इसे ऑन करते हैं।
पेयर फर्स्ट यहाँ लिख रहा है, तो पहले इसे हम मोबाइल से कनेक्ट करते हैं। इसके लिए हमें एम आई फिट एप्लीकेशन आता है, उसे डाउनलोड करना पड़ेगा। ये मेरे ऐप में पहले से ही डाउनलोड है। ये देखिए, मैंने एम आई फिट एप्लीकेशन ओपन किया। पेयर करने के लिए इसके बैंड एप्लीकेशन में जाएं, एग्री, ब्लूटूथ ऑन करने के लिए कहेगा। ये सर्च करने लगेगा। पेयर द फ़ोन, देखिए इसमें मैसेज आ गया, पेयर द फ़ोन। इसमें आप ओके करेंगे। पेयर्ड सक्सेसफुली, इसमें लिख दिया। रिस्टोरिंग बैंड सेटिंग, अब जैसा कि इससे कनेक्ट हो गया तो इसकी बैंड की सेटिंग्स जो है वो रिस्टोर कर रहा है इसमें। सेटिंग फॉर प्रीवियस डिवाइस विल बी रिस्टोर्ड। कुछ देर इसे ऐसे ही चलने देंगे। ये आ गया बैंड लॉक। द बैंड विल बी लॉक्ड व्हेन इट्स रिमूव्ड फ्रॉम योर रिस्ट। ये कुछ डिफ़ॉल्ट इनके पम्पलेट्स हैं, ये दिखाते हैं। मल्टीपल स्पोर्ट्स, 6 स्पोर्ट्स मोड आर सपोर्टेड। इसमें जैसा कि ये फिटनेस बैंड है, इसमें 6 टाइप्स के स्पोर्ट्स मोड हैं जो वो सपोर्ट करते हैं। डोंट लाइक इट, नेक्स्ट वन, यूज़ द बैंड टू कंट्रोल द म्यूजिक यू हैव प्लेइंग ऑन योर फोन। आप अपने बैंड से अपने फ़ोन को यूज़ कर सकते हैं। तो ये ट्राई वाले बटन पे ट्राई नाउ, यहाँ पे ये बैंड डिस्प्ले सेटिंग है, अनलॉक स्क्रीन है, इनकमिंग कॉल है, इवेंट मैनेजर। अब इसको आप इसकी चीज़ों को यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं, जैसे बैंड डिस्प्ले सेटिंग, या इतने तरह के ऑनलाइन बैंड डिस्प्ले इसके स्क्रीन आते हैं जो आप इसमें इस्तेमाल करना चाहते हैं, वो आप इसे यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। जैसे बाय डिफ़ॉल्ट जो इसके साथ आता है वो ये स्क्रीन है, इसके साथ ये बाय डिफ़ॉल्ट आता है। अगर आपको लगता है कि मुझे ये स्क्रीन अच्छी लग रही है, ये वॉच वाली, सो आप इसे सेलेक्ट करेंगे। सिंक वॉच फेस, अब यहाँ से सिंक वॉच फेस पे ओके करेंगे। देखिए सिंकिंग लिख रहा है। देखिए आपके डिवाइस में और ये फ़ोन में दोनों में सिंकिंग लिखने लगा। देखिए सिंक सक्सेसफुली। अब ये देखिए आपका जो डायल का स्क्रीन है वो कुछ इस तरह से हो गया, कुछ इस तरह से। अगर आप चाहते हैं नहीं दूसरे तरह का, इस तरह का होना चाहिए, तो आप इसे यहाँ से सिंक वॉच फेस ओके करेंगे। यहाँ देखिए इसमें आपके एमआई बैंड में सिंकिंग लिखने लगा। ये सिंक हो रहा है। जैसे ये सिंक अपडेट हो जाएगा, देखिए सिंक सक्सेसफुली मैसेज आ गया, ये आपका स्क्रीन चेंज हो गया। तो दोस्तों मुझे तो इसका डिफ़ॉल्ट सेट जो इसके साथ आया है, मुझे उसका ये फेस ज़्यादा अच्छा लगता है। सेटिंग, स्क्रीन टाइम आउट, रेगुलेटरी, ब्राइटनेस, यहाँ से आप ब्राइटनेस इसका बढ़ा सकते। मुझे जो इसके साथ ये वाला जो इसका स्क्रीन है, मुझे ये ज़्यादा पसंद आता है जो बाय डिफ़ॉल्ट है। सो ये था। अगर आप चाहते हैं कोई अपनी पसंद की इमेज लगाना स्क्रीन पे, जैसे वॉलपेपर अपने पसंद के आप अपने मोबाइल्स में लगाते हैं, तो आप इसमें आप अपने स्मार्ट बैंड में भी आप चेंज कर सकते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ऑनलाइन अगर आपको इसके स्क्रीन को जैसे वॉलपेपर लगाना है तो इसके कंपनी की तरफ से ही आपको, एमआई की तरफ से ही ऐप में ही, एमआई फिट ऐप में ही ये सारे दिए गए हैं। और अगर आपको चेंज करना है
अपने पसंद से अगर आपको ये इसके स्क्रीन को लगाना है, वॉलपेपर को, अपना फ़ोटो को ये लगाना है या कोई इमेज लगानी है तो कस्टम में जाएं। फिर यहाँ कोई सा एक सेलेक्ट कर लें जो आपकी डिटेल्स को दिखाएगा। जैसे ये मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ चेंज बैकग्राउंड का ऑप्शन आ रहा है, फिर इस पर क्लिक करेंगे, चेंज बैकग्राउंड। ये मैंने इस पर टच किया, यहाँ से आया गैलरी। अगर तुरंत कोई फ़ोटो खींच के आपको लगाना है तो टेक फ़ोटो कर दीजिए। अगर आपके पास कोई पुराना फ़ोटो हो गैलरी में, वहाँ से आप लगाना चाहते हैं तो यहाँ से इस्तेमाल करना है। ये मैंने गैलरी को टच किया, अब यहाँ से ये जैसे मेरी बेटू हैं ये, अगर मैं इनकी फ़ोटो लगाना चाह रहा हूँ तो मैं ये यहाँ से आप अपने स्क्रीन को यहाँ से कॉपी करके आप यहाँ से कुछ इस तरह से हो गया। अब यहाँ सिंक वॉच फेस पे टच करेंगे आप। ये आपके बैंड की जो ये है वॉलपेपर चेंज हो जाएगी। सिंकिंग जैसा कि देखिए यहाँ लिख रहा है। अभी जैसे ये सिंक कंप्लीट होगा, देखिए सिंकिंग आपके बैंड में भी लिखने लगा। और जैसे ये कंप्लीट होगा सिंकिंग, ये वॉलपेपर चेंज होके जो मैंने अपनी बेटू की फ़ोटो लगाई है, देखिए इसका वॉलपेपर चेंज हो गया। सो आप अपने मनपसंद इसके वॉलपेपर को भी आप अपने हिसाब से लगा सकते हैं, आपको जो पसंद हो। उसके बाद माई बैंड डिस्प्ले में आपने जो चूज़ किया था, आपको जो पसंद आ रहे थे ऑनलाइन बैंड डिस्प्ले में, वो आपके जो पसंद के वॉलपेपर थे वो यहाँ दिखाए गए। अब यहाँ से बाहर निकलते हैं। अब इसमें कई सारी चीज़ें हैं, जैसे बैंड डिस्प्ले सेटिंग मैंने आपको बता ही दिया। अनलॉक स्क्रीन, ये आप इसके बैंड फ़ोन से ही, अगर आप अपने बैंड से ही अपने फ़ोन को लॉक या अनलॉक करना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पे दी गई है ऑप्शन। इनकमिंग कॉल, आपके बैंड में अगर आपके फ़ोन में अगर फ़ोन आए तो आपका बैंड आपको नोटिफाई करे, बताए। तो इसमें सारे ऑप्शन दिए गए हैं। इनकमिंग कॉल अलर्ट्स, डोंट नोटिफाई अबाउट अननोन नंबर्स, अगर कोई अननोन नंबर फ़ोन आ कर रहा है आपको तो आप उस पर कोई ज़रूरत नहीं है आपको बताने की। सो कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, आपको जिस नंबर से फ़ोन आ रही है, कौन आपके कॉन्टैक्ट का फ़ोन कर रहा है वो डिस्प्ले करेगा इस पर। डिले अलर्ट्स, आप कितनी देर के बाद चाहते हैं कि मुझे ये पता चले फ़ोन आने के, 3 सेकंड, 5 सेकंड, 10 सेकंड, तो यहाँ से ये सेटिंग की जा सकती है। और उसके बाद है इवेंट रिमाइंडर, आप कोई इवेंट लगाते हैं तो यहाँ से आप इवेंट ऐड कर सकते हैं। जैसे आपको कहीं मीटिंग में जाना है या कुछ और, या फिर किसी पार्टी में जाना है तो आप यहाँ लिख के पार्टी और यहाँ सेव कर देंगे पीरियोडिक वंस। अब ये आपको इस टाइम पे आपके स्मार्ट बैंड से ये चीज़ें पता चल जाएंगी कि आपने एक, देखिए रिमाइंडर लगाया हुआ है। अलार्म आप लगाना चाहते हैं 4 बजे का, 7 बजे का, 8 बजे, जो भी आप अलार्म यहाँ से सेट कर सकते हैं। ऐप अलर्ट कर सकते हैं, कोई ऐप की नोटिफिकेशन अगर आती है तो आपको पता चले इसके बारे में, तो आप यहाँ से ऐप अलर्ट कर सकते हैं। ओनली रिसीव स्क्रीन इज ऑफ, MI फिट, ठीक है सर। उसके बाद हैं आइडियल अलर्ट। आइडियल अलर्ट्स में अगर आप 1 घंटे से ज़्यादा या 1 घंटे से ऊपर हो गया आप बैठे हुए हैं तो बैंड आपको वाइब्रेट करने लगेगा कि आप 1 घंटे से कुछ भी नहीं कर रहे हैं, कुछ करिए। सो स्टार्ट टाइम 8 बजे से कब तक के बीच में आपको ये बैंड आपको बताए इनएक्टिविटी के पीरियड्स में, तो वो स्टार्ट टाइम है 8 बजे से लेके रात के 22 बजे तक। यहाँ आइडियल अलर्ट आप ऑन रखते हैं, तो अगर आप नहीं रखते हैं इसे तो डोंट डिस्टर्ब वाला ऑन कर दीजिए। सो स्मार्ट बैंड हम लोग इसलिए ले रहे हैं कि हम लोग फिट रहे हैं, तो ये हमें हर 1 घंटे पे ये बताता रहेगा कि हमें कुछ चल फिर लेना चाहिए। यहाँ मोर का ऑप्शन मिलता है, यानी इससे ज़्यादा भी इसमें कई सारे सेटिंग हैं। इनकमिंग SMS हैं, जो SMS आपके स्मार्टफोन में आएंगे आप उससे इसे पढ़ सकते हैं। वाइब्रेशन व्हेन अलार्म साउंड्स, जब आपका मोबाइल
वाइब्रेट करे। जब आपका जो स्मार्ट बैंड में जो आपने अलार्म लगाया हुआ है उस टाइम अगर वो बजे तो वो रिंग करे जब तो वाइब्रेट और साउंड दोनों हो। वाइब्रेट व्हेन ये आप यहाँ से ऑन कर सकते हैं, अलाउ कर सकते हैं। कीप बैंड कनेक्टेड टू योर फोन वाया ब्लूटूथ, सेटअप स्क्रीन लॉक। यहाँ से आप अपने बैंड को करना है तो आप इसके लिए कर सकते हैं। मैंने कोई लॉक नहीं लगाया क्योंकि मैं सिंपल और इजी ही फ़ोन चाहता हूँ, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं करना चाहता। गोल नोटिफिकेशन, यहाँ पे आपने जो गोल डिसाइड किया है उसके लिए यहाँ नोटिफिकेशन आएगा कि आप कितने कदम रोज़ चलने के लिए आपने यहाँ पे डिसाइड किया है। फाइंड बैंड यहाँ करेंगे तो आपका बैंड वाइब्रेट होने लगेगा। डिस्कवरेबल मोड, टर्निंग दिस फीचर ऑन में स्लाइटली रिड्यूस योर बैटरी, तो इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। टर्न ऑन टू बी विजिबल टू नियर बाई डिवाइसेस, इसी की कोई ज़रूरत नहीं है कि हमें नियर बाई डिवाइसेस इसको हमेशा ये दिखाते रहे डिस्कवरेबल में। बैंड लोकेशन, आप किस हाथ में ये बैंड को पहन रहे हैं, लेफ्ट हैंड या राइट हैंड, तो यहाँ पे ये लिखा हुआ है। तो जिस हैंड में भी पहनेंगे यहाँ पे आप इस डिटेल को यहाँ से आप कर सकते हैं। तो ये मैंने लेफ्ट हैंड में किया हुआ है तो मैं लेफ्ट हैंड से कर रहा हूँ। लिफ्ट रिस्ट टू व्यू इन्फो, आप जैसे ही हाथ को उठाएंगे घड़ी देखने के लिए वैसे ही इसका ये ऑन हो जाएगा, स्क्रीन ऑन हो जाएगी। और ये पूरे दिन के लिए या पूरी रात के लिए, कब के लिए, तो ये मैंने ऑल डे किया हुआ है। नाइट मोड, हार्ट रेट डिटेक्शन, यहाँ पे हार्ट रेट आप अगर ये करना चाहते हैं, जब जो आपको बहुत प्यारा हो, जिसकी फ़ोटो आप कभी भी देखना पसंद करते हैं। फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं EMI के ऑफिशियल वेबसाइट पे इसकी बेस्ट डिटेल्स देखने के लिए। कलर एमोल्ड डिस्प्ले, वाटर रेजिस्टेंट, अप टू 20 डेज बैटरी लाइफ, 24/7 हार्ट मॉनिटरिंग, म्यूजिक एंड वॉल्यूम कंट्रोल्स, अनलिमिटेड मैच फेसेस, वॉच फेसेस, स्विम ट्रैकिंग विद स्ट्रोक रिकॉग्निशन, डेली एक्टिविटी ट्रैकिंग। एमोल्ड फुल कलर टच डिस्प्ले है इसमें, स्मार्ट बैंड 4 में 39.9% वाइडर है MI बैंड 3 से। फुल कलर एमोल्ड टच डिस्प्ले है, 5 एडजस्टेबल ब्राइटेस्ट नेबल्स है, अप टू 400 निट्स की रोशनी में भी इसे अच्छे से आप देख पाएंगे। स्लीप मॉनिटरिंग, रिस्ट स्टेप बैंड, अलार्म, 24/7 हार्ट रेट मॉनिटरिंग, इनकमिंग कॉल डिस्प्ले एंड ऐप नोटिफिकेशन। ये माई फिट ऐप, आप जाके सारी चीज़ें देख सकते हैं। 30+ फीचर्स हैं इसके अंदर। मोर फंक्शंस पे आप क्लिक करके देख सकते हैं। मैसेज इंस्टेंटली, कॉल डिस्प्ले रिजेक्शन, वाइब्रेशन अलार्म, हार्ट रेट मॉनिटर, स्लीप मॉनिटर, रियल टाइम एक्टिविटी, ऐप नोटिफिकेशंस, आइडियल अलर्ट, इवेंट रिमाइंडर, फोन लोकेटर, अननोन, अनलॉक योर फोन। तो ये सारी चीज़ें हैं और ये है 2299 रुपये में। सो दोस्तों, ये थी EMI बैंड 4 स्मार्ट बैंड की अनबॉक्सिंग। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।